दोस्तों, जब भी हम किसी ब्लूटूथ स्पीकर को लेने के बारे में सोचते हैं तो हमारे दिमाग में जो ब्रांड आते हैं वो होते हैं JBL, लॉजिटेक, फिलिप्स या फिर Xiaomi। लेकिन क्या कभी आपने सोचा है किसी HP ब्लूटूथ डिवाइस लेने के बारे में? दोस्तों, आज हम बात करेंगे इसी HP S6500 ब्लूटूथ स्पीकर की और बताएंगे आप कि क्या आपको बजट सेगमेंट ₹2000 या फिर 1800 के अंडर ये ब्लूटूथ स्पीकर लेना चाहिए या नहीं। बात करेंगे इसकी कमियां और खूबियों की और मैं बताऊंगा अपना ओपिनियन इस ब्लूटूथ स्पीकर के बारे में, अपना एक्सपीरियंस। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। सब्सक्राइब कीजिए ब्लॉग संजीव टेक्निकल को और हिट कीजिए बेल आइकन को मेरे हर लेटेस्ट अपलोड वीडियो की जानकारी आपके नोटिफिकेशन ड्रॉर में सबसे पहले पाने के लिए। दोस्तों, HP S6500 के बॉक्स पैक के अंदर आपको जो चीज़ें मिलेंगी उनके बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले आपको मिलेगा ये ब्लूटूथ स्पीकर। इसको मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसके फंक्शन कैसे हैं और इसका बाकी लेआउट कैसा है। और इसके साथ आपको मिलेगी एक चार्जिंग केबल। इसके साथ चार्जर नहीं आता है। इसके साथ कुछ डॉक्यूमेंटेशंस आती हैं जो आपके यूज़ की नहीं है, फिलहाल के लिए मैंने साइड में कर दी हैं, और एक वारंटी स्टेटमेंट। दोस्तों, मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं HP का कोई भी म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट या ब्लूटूथ स्पीकर आपके लिए रिव्यू के लिए लेके आऊँगा, लेकिन इसका डिज़ाइन इतना मनमोहक है कि जैसे ही मैंने इसे देखा तो मुझसे बिना रिव्यू के रहा नहीं गया। दोस्तों, काफ़ी अच्छी बिल्ड और काफ़ी अच्छी फिनिशिंग के साथ आता है ये, और इतना ज़्यादा कॉम्पैक्ट है कि कहीं भी आप इसको हैंडल कर सकते हैं, ले जा सकते हैं। दोस्तों, जब इसकी बैटरी थोड़ी सी लो होने लगेगी तो ये यहाँ पे ब्लिंक करने लगेगा, और जैसे ही इसे चार्ज लगाएंगे और ये चार्ज हो जाएगी तो ये ब्लिंक करना बंद कर देगी। दोस्तों, यह है इसका ब्लूटूथ का इंडिकेशन, यानी कि इसका ब्लूटूथ ऑन है। यह है इसका वॉल्यूम अप बटन, ये इसका वॉल्यूम डाउन बटन, और ये है इसका प्ले एंड पॉज बटन। दोस्तों, यहाँ पे इसका है माइक जो कि आपको वॉइस कॉलिंग करने के काम आएगा, और इसके नीचे है इसका पावर ऑन ऑफ बटन, और इसके बैक साइड में आपको मिलेगा डिवाइस को चार्जिंग करने के लिए चार्जिंग पोर्ट। दोस्तों, ये मेड इन चाइना है, और अगर स्पेसिफिकेशन की बात करें तो ये फ्रीक्वेंसी रेंज 200 हर्ट्ज से लेकर के 12 किलो हर्ट्ज तक पे वर्क करता है। दोस्तों, पावर आउटपुट की बात करें तो 6 वॉट की बैटरी है इसके अंदर जो इनबिल्ट है, जो कि 10 घंटे का आपको बैटरी बैकअप बड़े आराम से दे देगी। दोस्तों, ये 1.1 चैनल साउंड आउटपुट ही देता है, यानी कि इसके अंदर एक सिंगल स्पीकर ही है। अब बात करें इसकी ब्लूटूथ रेंज की, तो ब्लूटूथ रेंज जो है इसकी वो 30 फीट तक है, यानी कि आप 30 फीट के अंदर रख करके अपने ब्लूटूथ डिवाइसेस को पेयर करके उसकी साउंड आउटपुट को एंजॉय कर सकते हैं। दोस्तों, इसके अंदर ऑटो स्विच ऑफ मोड भी आता है, जो कि 3 मिनट की इनएक्टिविटी के साथ ही ये डिवाइस ऑटोमेटिक ऑफ हो जाता है और आपकी बैटरी को सेव करता है। अगर इसकी बॉडी की बात करें तो वो बहुत ही बढ़िया रबराइज फिनिश के साथ आती है, ये देखिए आप, और इसकी ये सेंटर लुक बहुत ही अमेजिंग बनाती है इसको। HP की ब्रांडिंग सेंटर में की गई है और मेश काफ़ी अच्छी लगती है, और बॉटम पार्ट भी अच्छा है, यानी कि इतना हैंडी है कि एक हाथ के अंदर बॉल की तरह आपके पास आ जाता है। आप इसको ईजिली कहीं भी कैरी कर सकते हैं। दोस्तों, इसके बैक में जैसे मैंने आपको बताया कि ऑक्स इन है और चार्जिंग का पोर्ट है, उसको इन्होंने रबराइज सील के साथ क्लोज किया गया है। तो इसको देख करके कहीं आप ये ना सोचे कि ये डिवाइस जो है वो वाटरप्रूफ है, ये वाटरप्रूफ नहीं है। दोस्तों, डिवाइस को पेयर करके देख लेते हैं। यहाँ पे है मेरे पास कूलपैड नोट 5 और ये है ये ब्लूटूथ डिवाइस। सबसे पहले हम जाएंगे इसके नीचे पावर ऑन ऑफ की पे। जैसे ही हम इसे ऑन करेंगे ये एक साउंड आउटपुट देगा और उसके साथ साथ ये ब्लिंकिंग करने लगेगा, यानी कि इसका ब्लूटूथ ऑन हो चुका है। अब हम जाएंगे अपने डिवाइस के अंदर और मोबाइल के अंदर जा कर के हम मोबाइल की सेटिंग में जा कर के यहाँ से इसका ब्लूटूथ इसके साथ पेयर कर लेंगे। दोस्तों, ये पेयरिंग के लिए तैयार हो गया, और जैसे ये पेयर हो जाएगा एक बार फिर से बीप साउंड देगा और यहाँ पे कनेक्ट शो कर देगा। आप ये देखेंगे यहाँ पे मैंने अपना एक वीडियो लगा लिया है और इसकी साउंड आउटपुट जो है वो HP के अंदर एक और बोनस हिडन पॉइंट आप देखें और कंफर्म कर लेंगे इसकी साउंड आउटपुट आपको कैसी लग रही है। दोस्तों, इससे आपको इसकी साउंड के बारे में पूरी जानकारी मिल जाएगी, किस तरह की साउंड आउटपुट और बेस इसके अंदर मिलती है आपको।
दोस्तों साउंड बेस बहुत अच्छा है और अपने छोटे से प्राइस और साइज के अकॉर्डिंग इसकी साउंड आउटपुट काफी है। दोस्तों ब्लूटूथ कनेक्टिविटी अच्छी है, मैंने देखा है इसे 20 से 25 फीट तक इस्तेमाल करके और ये बिल्कुल सही से वर्क करता है, कहीं भी कंजक्शन नहीं होती है नेटवर्क के अंदर। और 5 वोल्ट 1 एम्पेयर से अगर इसे चार्ज करते हैं आप 2 आवर 45 मिनट के अंदर ये फुल चार्ज हो जाता है जीरो बैटरी से दोस्तों। और इसकी बैटरी काफ़ी अच्छा जूस आपको दे देती है, लगभग 8 से 10 घंटे का बैकअप आपको ये दे देगा दोस्तों अब बात कर लेते हैं इस HP S6500 की खूबियां और कुछ कमियों के बारे में दोस्तों। सबसे पहले बात करते हैं इसकी खूबियों की। तो डिज़ाइन के मामले में मैं पहले ही कह चुका हूं कि इस तरह का इतना प्यारा अट्रैक्टिव डिज़ाइन शायद ही आज तक किसी ब्लूटूथ स्पीकर का आया हो। सेकंड बात है इसकी बैटरी बैकअप बहुत अच्छी है, लगभग 2.45 आवर्स के अंदर ये चार्ज हो जाता है और उसके बाद ये 8 से 10 घंटे का बैटरी बैकअप आपको दे देता है। दोस्तों ये स्पीकर कॉलिंग फीचर को भी सपोर्ट करता है, यानी कि अगर ये ब्लूटूथ से पेयर आपके मोबाइल में तो आपके मोबाइल की सारी साउंड आउटपुट को ये HP के ब्लूटूथ स्पीकर के अंदर दे देगा और आप इस HP के ब्लूटूथ स्पीकर से ही बात कर पाएंगे दोस्तों। की सबसे बड़ी खूबी ये है कि इसकी साउंड आउटपुट बहुत ही अच्छी है, सिंगल स्पीकर होने के बावजूद भी इसका बेस लाजवाब है दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसकी कमियों की। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसके बॉक्स पैक के अंदर सिर्फ ये ब्लूटूथ स्पीकर आता है, इसके साथ ये चार्जिंग केबल आती है, इसके साथ चार्जर नहीं आता है जो इसका एक नेगेटिव पॉइंट हो सकता है। दूसरा पॉइंट ये है कि दोस्तों इसके साथ कोई कैरी पाउच नहीं आता है। इतनी अच्छी फिनिशिंग होने के साथ साथ इसको आपको ऐसे ही लेके जाना पड़ेगा बिना कैरी केस के दोस्तों। थर्ड बात ये आती है दोस्तों कि इसके अंदर कोई भी माइक्रो SD कार्ड की सपोर्ट नहीं दी गई है, यानी कि सिर्फ ब्लूटूथ स्पीकर ही है ये, और ना ही इसके अंदर FM इनबिल्ट आता है दोस्तों। एंड सबसे बड़ी बात है दोस्तों कि ये जो है वो पार्टी साउंड नहीं देता है, यानी कि अगर आप सोच रहे हैं कि ये ब्लूटूथ स्पीकर लेकर के आप फ्रेंड्स के साथ कहीं आउटिंग पे जाकर के पार्टी का माहौल क्रिएट कर पाएंगे तो ये बिल्कुल सही नहीं होगा दोस्तों। लेकिन दोस्तों अगर आप एक पार्टी के लिए ब्लूटूथ स्पीकर की खोज में है तो पोर्ट्रॉनिक सबलाइम 2 का रिव्यू आप देख लें, आई बटन पे मैं आपको दे दूंगा, आप ऊपर क्लिक करके भी इस वीडियो को देख सकते हैं। लेकिन हाँ, अगर आप एक स्मॉल साइज लाइट इन वेट या गुड अच्छी बैटरी के साथ आने वाले अंडर ₹2000 के बजट सेगमेंट के ब्लूटूथ स्पीकर की खोज में है तो ये HP S6500 ब्लूटूथ स्पीकर आपको निराश नहीं करेगा। आशा करता हूँ आपको ये रिव्यू पसंद आया होगा। अगर इस वीडियो या इस डिवाइस को लेकर के आपका कोई सवाल या सुझाव हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछना ना भूलें दोस्तों। इस वीडियो को लाइक भी कर दें और शेयर भी, और ब्लॉग संजीव टेक्निकल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। ब्लॉग संजीव टेक्निकल देखने के लिए आपका धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। जय हिंद दोस्तों।